नीचे नीचे का संभाल के निकलना भैया तू। ठीक है, बाकी जाने दे, अकेले का काम थोड़ी है, दो आदमी नहीं रहे। इसीलिए तो हम आपको बुलाए। नहीं नहीं वो ठीक है रे, पर तू संभाल के पहले निकल, आ जाए उसके बाद देखते हैं। चले इस तरफ देखा, इधर ये भी निकाल, नीचे का जरा ऊपर, नीचे का व्यू दे।